अगर आप भी कफ की समस्या से जूझ रहे हैं, आपको खांसी आ रही है बहुत भयंकर वाली ना, खांसी आपकी कैसी भी हो, ड्राई वाली हो, कफ वाली हो, तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत ही काम आने वाली है। ये रेमेडी जो मैंने बनाई है ना, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है गाइस। इसका वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर डाल दिया है, आप इसको बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। एक बार ट्राई करना तो बनता ही है, आप इसको ट्राई कीजिएगा। खांसी की जो सिरप होती है ना, वो भूल जाएंगे, इतना ज़्यादा इफेक्टिव है ये। तो ये सिर्फ मैंने 3 चीज़ों से बनाया है। इसका वीडियो मैंने चैनल पर डाला है, आप चाहें तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और अगर फ़ायदा होगा ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।